सुलेखा की हाल ही में शादी हुई थी। होली के मौके पर वह पहली बार अपनी ससुराल में थी। होली को लेकर उसके मन में बहुत वो मनगे थी। वैसे तो वह गाव की रहने वाली थी। मगर शादी से पहले वह बहुत दिनों तक शहर में भी रह चुकी थी। होली के दिन सुबह से ही पूरा गाव होली के रंग में दूबा हुआ था होली के रंग में प्यार का रंग मिला कर सुलेखा भी अपने पती दिनेश के साथ होली खिलने लगी दिनेश ने सुलेखा को रंगों से सराबोर कर दिया नीली पिले रंगों में लिपी पुती सुलेखा बंदरिय लग रही थी। इस तरह हसी थि थौली के बीच दोनोंने होली मनाए। मैं अपने दोस्तों के साथ होली खेलने जा रहा हूँ। अगर मैं उनके साथ नहीं गया तो वे मुझे जोरो का गुलाम कहेंगे। थोड़ी देर बाद आऊंगा। ये कहकर दिनेश घर से निकल गया। सुलेखा मुसक्राते हुए पती को जाते हुए देखती रही। दरवाजा बंद करके वह जैसे ही मुणी। तभी उसकी नजर एक कोने में चुपचाप खड़े अपने देवर महेश पर पड़ी। क्यों देवर जी। तुम इतनी दूर क्यों खड़े हो। क्या मुझ से होल खेलने से दरते हो। आओ मेरे पास और खेलो मुझ से होली। तुम तो पहले से ही रंगों से लिपी पुती हो भाभी। इस पर मेरा रंग कहां चड़ेगा। महेश शरारत से बोला। क्यों नहीं चड़ेगा। क्या तुम्हारे मन में कोई चोर है। सुलेखा मुसक्राते ह हुए बोली। नहीं तो इतना कहकर महेश शेप गया। तो फिर होली खेलो। देवर से होली खेलने के लिए मैं बेकरार हूँ। कहकर सुलेखा ने महेश को रंग लगा दिया और फिर खिल खिलाते हुए बोली। तुम तो बंदर लग रहे हो देवर जी। तभी सुलेखा पड़े करते हुए दहार कर बोली, अरे, देवर तो भाय जैसे होते हैं, क्या वे भावी के साथ इस तरह से होली खेलते हैं, कैसे इंसान हो तुम लोग, क्या तुम्हारे गाव में ऐसी ही होली खेली जाती है, अगर कोई लाजशर्म नहीं है, तो मैं नंगी हो जाती हूँ, फिर जितना चाहे, मेरे बदन से होली खेल लेना, सुलेखा के तेवर देखकर सभी पीछे हट गए, किसी अपराधी की तरह उन सब की सिर्शर्म से जुप गए, किसी में भी सुलेखा से आँख मिलाने की हिम्मत न थी, उनका सारा नशा काफूर हो चुका था, थोड़ी दे आप भी अजीब आदमी है, दोस्तों की इतनी परवा है, लेकिन मेरी नहीं, सुलेखा ने कहा, ऐसा क्यूं कहती हो, मैं तो तुम से बहुत प्यार करता हूँ, क्या यही है आपका प्यार, कोई आपकी आँखों के सामने आपकी बीवी के साथ छेल खानी करे और आप चुप पानी लाकर रख दिया और सुलेखा कपड़े लेकर बातरूम में गुश गई, दर्वाजा बंद करने से पहले जब सुलेखा ने दिनेश की तरफ मुसक्रा कर देखा तो बीवी की इस अदा पर वर्थगासा रह गया, अंगन धोल लूँ जरा मलमल के बान चलाओंगी नैन छट